हेलो व्यूअर्स, आज मैं नया वीडियो लेके आया हूँ। राउंड शेप का गला कैसे सिलता है बिना बकरम के। कंटस का प्रेस से पट्टी लगा के, पाइपिंग लगा के, धागे से पाइपिंग डाल के, पट्टी बना के, 4 तरीके से मैं लेके आया हूँ। तो देखिए कैसे बनाते हैं। पहले हमने कपड़े में गोल शेप का गला काट के रखा। उसमें से आप डरी लेना, डरी लेके ऐसे गले नाप के जितना लगता है उसी के हिसाब से काट लेना। मैं काट के रखा था। उसके बाद ऐसे एक कपड़ा 1.5 इंच चौड़ा करके तिरछा कपड़ा लेना, ये सीधा ना हो, तिरछा हो। यहाँ पे ऐसे डरी अंदर डालना, अंदर रख के अच्छे से रख के बराबर करके एक तरफ से कपड़ा कम देना। यहाँ पे रख के डरी के किनारे से, डरी के किनारे से सिलाई लगाना। जैसे कि यहाँ पे लगा रहा हूँ, ऐसे ही सिलाना। कंट्रास्ट कपड़े से पाइपिंग डालने से बहुत अच्छा लगता है, गले का जो लुक है वो चेंज हो जाता है। तो सीखना ज़रूरी है। पहले ये ने सिलाई कर लिया, रस्सी लगा लिया। तो अब जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है, थोड़ा ज़्यादा है, उसको काट के निकाल दीजिए। तो निकाल लिया। ऐसे ऐसे सिलना है। तो गोल शेप में अभी कैसे बिठाना है, ऐसे ज़्यादा, जिस तरफ कपड़ा कम है उस तरफ नीचे करके देना है। तो आप जैसे कि पाइपिंग बनाते टाइम जहाँ सिलाई लगाए उसी के ऊपर से अभी सिलाई लगाना है। इसे सिलाई लगाना। इसी का आजकल हर किसी में भी, ब्लाउज में, सूट में पाइपिंग चाहिए, डिजाइन में भी पाइपिंग चाहिए। तो ऐसे पाइपिंग बनाते हैं, अंदर रस्सी देके। तो हमने ऐसे काट देना, सिलाई मार के नीचे से बराबर होना चाहिए। अभी थोड़ा थोड़ा काट लगा देना, जैसे राउंड शेप अच्छे से बैठे। जितना एक्स्ट्रा कपड़ा है, ज़्यादा कपड़ा है, उसको निकाल देना। हमने निकाल लिया। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे इसे फोल्ड करना है। इसे फोल्ड करके फिर डबल फोल्ड करके एक सब दूरी से गोल करके उसी का हिसाब से सिलाई लगा लेना। डोरी वाला पाइपिंग हो गया। ये बन गया, कितना अच्छा लग रहा है। डोरी वाला पाइपिंग हो गया। नीचे से ऐसा होगा, ऊपर से। तो चलिए दूसरा वाला दिखाते हैं। यहाँ पे हम दिखाएंगे पट्टी वाला। पट्टी से कैसे बनाते हैं, कंट्रास्ट कपड़ा से। यहाँ पे तिरछा कपड़ा लेना, 1.5 इंच चौड़ा करके, इसे डबल करके कपड़ा लेना है। जैसे कि गला का सीधा हो गया, उल्टा साइड लेना है नीचे की तरफ से। यहाँ पे डबल करके कपड़ा लेना है। कपड़ा लेके उसको जैसे कि हम लोग सिलते हैं, एक साथ छोड़ के इसे सिलाई लगाना है। ज़्यादा खींचना नहीं, हल्का हाथ से लेना। तो राउंड शेप में बिठा के थोड़ा धीरे धीरे इसे खोल करके सिला लीजिएगा, खींचिएगा मत। यहाँ पे हो गया, इसे बिठा लिया। काट लेता हूँ। यहाँ पे काट लगाना है, फिर राउंड शेप आसानी से बैठ जाएगा। ऊपर से नाखून, ऐसे नाखून लगाना है बिठा के। फिर इसे उल्टा करके आराम से इसे बिठा के ऊपर की तरफ किनारे से सिलाई लगाना है, जैसे कि हम लगा रहे हैं। कुर्ती में ऐसा गला बनाने से बहुत अच्छा लगता है, जैसे कि सलवार का कपड़ा डाल के कोई डिज़ाइन का साइड में डाल सकते हैं, बॉर्डर डाल सकते हैं, बाजू में बॉर्डर डाल सकते हैं।
ये सब सीखना ज़रूरी है। आप सिलाई करते हैं तो देखिए कितना सुंदर बैठ गया है। ये होगा दूसरा गला। ये दूसरा गला हमने सिला के दिखा दिया। नीचे से ऐसे प्लेन कपड़ा रहेगा। तो चलिए हम तीसरा गला दिखाते हैं। फिर बनाएंगे हम बिना रस्सी के पाइपिंग, सिर्फ कपड़े से। फिर उसी की तरफ 1.5 इंच चौड़ा करके कपड़ा लेना है। तो यहाँ पे छोटा करके लेना है, तिरछा कपड़ा ही लेना। हमेशा कपड़े पाइपिंग हो, पट्टी हो, तिरछा कपड़ा होना चाहिए। तो मैं तिरछा करके काट लिया। यहाँ पे 1 से 1.5 इंच होना चाहिए चौड़ा। इसमें 1 इंच से थोड़ा ज़्यादा होने से भी चलेगा, 1 इंच से कम नहीं होना चाहिए। तो इसे सिला लगा लीजिएगा, जैसे कि हम सिला रहे हैं। एक साफ सुर के फिर राउंड शेप पे सिलाई कर लीजिएगा हल्का हाथ से। इसकी सिलाई हो गया तो इसे सिलाई कर दिया। तो आप वे इतना थोड़ा ज़्यादा कपड़ा है वहाँ पे काट दीजिए। बिना रस्सी के पाइपिंग, तो इसमें थोड़ा कपड़ा हिसाब से रखना पड़ेगा, ज़्यादा होगा तो पाइपिंग मोटा हो जाएगा। यहाँ पे भी काट लगाना है। मुझे ऐसा काट लगाना ही है, थोड़ा नॉक कीजिएगा ऐसे नाखून से, कपड़ा बैठ जाएगा, आसानी से सिला सकते हैं। बाद में कपड़ा ऐसे डबल करके अंदर की तरफ से फोल्ड करके डबल फोल्ड करना है। इससे पतला भी बना सकते हैं, इससे मोटा भी बना सकते हैं। तो हमने मीडियम बनाया है को दिखाने के लिए। तो ऐसे फोल्ड करके सिलाई की किनारे से लगाना, जैसे कि पट्टी के ऊपर भी सिलाई ना पड़े, कपड़े में भी सिलाई ना पड़े, जहाँ पे जॉइंट है उसके ऊपर सिलाई पड़े। ऐसा धीरे धीरे गोल गोल करके सिलाई मारिएगा। यहाँ पे पट्टी को अंदर की तरफ मोड़ के। हमारा वीडियो को अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना। ये सिलाई हो गया, ये सिलाई हो गया। इतना अच्छा पाइपिंग बनता है देखिए। बिना रस्सी से पट्टी जैसा पाइपिंग आसानी से बन जाता है। तो गले का थोड़ा डिजाइन चमकता है इसे बनाने से। चौथा गला बनाऊंगा, कैसे बनाते हैं। ये पट्टी की तरह है, ये थोड़ा अलग है। इसे पट्टी लेना है, मैंने काट के रखा था 1.5 इंच चौड़ा करके। यहाँ पे ऐसे सिलाई मारना जैसे कि गले पे मारते हैं, एक साफ छोड़ के। पे सिलाई लगाना है, एक साफ दूर से हल्का हाथ से लगाना है, ज़्यादा खींचना नहीं। हो गया, काट लेता हूँ। यहाँ पे काट कर देना जैसे कि हमेशा काट करते हैं। थोड़ा नाखून कर लेना। इसे उल्टा करके लेना। यहाँ पे क्या करना, पूरा तरफ फोल्ड नहीं करना, आधा फोल्ड करके फिर आधा से ऐसे डबल फोल्ड करना, जैसे कि दोनों की तरफ पट्टी रहे, नीचे की तरफ भी पट्टी रहे, ऊपर की तरफ भी पट्टी रहे। इसका बोट साइड भी बना सकते हैं इस पट्टी से। ये दोनों तरफ गला पट्टी चाहिए, बोट साइड कर सकते हैं। पट्टी जैसे ही होगा, बनाने में आसान है। अब ब्लाउज में भी डाल सकते हैं, सूट में भी डाल सकते हैं, फ्रॉक, कुर्ती सब में डाल सकते हैं। गोल गला ज़रूरी होता है सीखने के लिए, जानना ज़रूरी है। गोल गला गोली ज़्यादा होता है। देखिए ये भी बन गया, इतना अच्छे से बन गया। आप लोग इसे 4 तरीके से गला बना सकते हैं बकरम सर के। मैंने दिखा दिया चारों गला कैसे बनाते हैं। गोल शेप का गला, ये पाइपिंग का हो गया, डोरी डाल के बनाया था पाइपिंग। ये पट्टी वाला हो गया, हाफ वाला पट्टी, एक साइड पट्टी।
दूसरा हो गया बिना रस्सी के पाइपिंग। चलिए शुक्रिया।